फरिश्तों को पैदा फरमाया फिर जिन्नात को आग के शोले, शोले से पैदा से किया गया, गया, गया और इनके बाद इंसान तो को पैदा किया गया।, गया सबसे तो पहले इंसान पाक के प्यारे प्यारे नबी आदम सलाम और आप पहले रसूल भी जो शरीयत लेकर अपनी औलाद की जानब भेजे नूह अलैहि सलाम को अवलुर रसूल इस वजह से कहा जाता है कि आप अलैहि सलाम कुफ्र और शिर्क फैलने के बाद सबसे पहले مخلوق की हिदायत के लिए भेजे गए आदम अलैहि सलाम पहले खलीफातुल्लाह भी हैं जैसा कि प्यारे नबी सूरह बकरा की आयत, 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 आयत नंबर 30 में, में इरशाद पाक है व इदा रब्बुक लिल इन्नी जाइलुन फिल अरदी खलीफा और याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया मैं जमीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। इस आयत की तफसीर में खलीफा उसे, उसे कहते, कहते हैं जो अहकाम जारी करने और दीगर इख्तियारायब होता पाक है अगरचे तमाम अम्बिया के खलीफा है लेकिन यहाँ खलीफा से आदम मुराद है और फरिश्तों को आदम की खिलाफत की खबर इसलिए दी गई कि वो इनके खलीफा बनाए जाने की हिकमत मालूम करे और उन पर खलीफा की आजमत और शान जाहिर हो कि उनके पैदाइश उनको पैदाइश से पहले ही खलीफा का लकबा कर दिया गया है और आसमान वालों को उनकी पैदाइश की खुशखबरी दी गई तो अल्लाह करीम इससे पाक है कि उसे, उसे किसी से मशवरे की जरूरत हो यहाँ खलीफा बनाने की खबर फरिश्तों को ज़ाहरी तौर पर, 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 पर मशवरे के अंदाज में दी गई इससे इशारतन मालूम हुआ कि कोई अहम काम करने से पहले अपने माताहत अफराद से मशवरा कर लिया जाए ताकि उस काम से मुता उनके जहन में कोई, कोई बात, बात हो तो, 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 तो उसका, तो उसका तो हल हो, हो सके या कोई तो ऐसी मुफीद राय मिल जाए जिससे जिस वो काम मजीद बेहतर हो जाए अल्लाह पाक ने अपने प्यारे प्यारे आखिरी नबी मुहमद मुस्तफ़ा सल्लम को सहाबा कराम से मशवरा करने का कुरान पाक में हुक् फरमाया है बेशक अल्लाह बे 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 पाक को फरिश्तों और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अस्हाब से मशवरा करने, करने की हाजत नहीं लेकिन मशवरा करने का फरमाना तालीमी उम्मत के लिए है ताकि उम्मत को भी इस सुन्नत पर उम्मत को भी सुन्नत पर अमल करने का फायदा मालूम हो सके

बेशक बे अल्लाह पाक और उसके रसूल, रसूल वसल्लम मशवरे से मुस्तना यानी बेपरवाह बे लेकिन अल्लाह ताला ता ने मशवरे को मेरी उम्मत, को उम्मत के लिए रहमत बना दिया है तो आइए मशवरे के बारे में तीन फरामीने मुस्तफ़ा भी समा फरमा लीजिए नंबर सरकारी सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया जो, जो शख्स किसी काम का इरादा करे, करे और, और उस उसमें किसी मुसलमान शख्स से मशवरा करे अल्लाह पाक उसे दुरुस्त काम की हिदायत दे देता है नंबर दो जिसने मशवरा किया वो नादिम यानी शर्मिंदा नहीं होगा नंबर तीन जो बंदा मशवरा ले वो कभी बदब नहीं होता नहीं और जो बंदा खुद राय और दूसरों के, के मशवरों से मुस्तगना यानी बेपरवाह बे हो, हो वो, वो, वो कभी नेक वक्त नही नहीं होता अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि मशवरा करने की जो सुन्नत है इस पर हमें अमल की तोहफी कता फरमाए और दूसरों तक, तक भी पहुंचाने भी की तोफ़ी अता फरमाए आमीन बिजाहिन नबी अलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम